Welcome back to this channel, Rise Up with Maths. My name is Rahim Samnani, and in this video, we'll try to understand the MCQs of miscellaneous exercise of definite integration. Definite integration is the fourth chapter of part two of Maharashtra State Board new syllabus. So let's get started. All right, now let us look at the first problem. Integration of dx upon x into x cube minus 1, lower limit is 2 and upper limit is 3. Observe karo isko acche se, niche x cube hai, to apan x cube ko put kar sakte, right? x cube ka derivative is 3x square, upar x square present hai? Nahi hai, right? To apan kya karte, numerator aur denominator dono ko bhi x square se multiply karte, to ye x bhi x cube ho jayega, okay? So multiply numerator and denominator by x square. So x square upon x square into x is x cube into x cube minus 1. Now put x cube equals to t. Okay. Differentiate it. So you have 3x square into dx equals to dt. X square into dx equals to dt upon 3. Okay. Jab bhi aapne limit put karte uske baad mein, jab bhi aapne kuch put karte uske baad mein, aapne ko limit change karna zaruri hai, right? To yahan pe dekho, lower limit 2 hai, upper limit 3 hai. Yahan pe bhi likhna chahiye 2 and 3. So let's change the limit. When x equals to 2, t equals to, dekho, 2 cube is 8. So t equals to 8. Upper limit is 3. When x equals to 3, t equals to 3 cube is 27. So t equals to 27. So 8 and 27, these are our new limits. So required integral is integration of 8, 27. Aur yahan par ho jayega 1 upon ठीक है x square dx तो dt हो गया dt upon 3 तो ये 1 upon t into t minus 1 so 1 upon t into t minus 1 into dt upon 3 alright अभी आप 3 को integration के बाहर ले सकते तो ये हो जाएगा 1 upon 3 ठीक है अभी यहाँ पर देखो t minus 1 है मेरे को ऊपर भी ना t minus 1 ऐसा चाहिए तो सबसे पहले तो यहाँ पर 1 है मेरे को 1 को minus करना है minus 1 तो मैं क्या करता इसको यहाँ पे माइनस वन से मल्टीप्लाई करता ठीक है सो ये माइनस वन अभी ये प्लस वन जो है था वो माइनस वन हो जाएगा सो ये माइनस वन हो गया अभी आप यहाँ पे प्लस टी माइनस टी करो एडजस्टमेंट करो ओके प्लस टी माइनस टी अपॉन डिनोमिनेटर एज इट इज अभी आप क्या करो ये डिनोमिनेटर को टी माइनस वन के साथ में लिखो और टी के साथ में लिखो तो ये टी माइनस वन कैंसिल हो जाएगा ये हो जाएगा वन अपॉन टी माइनस टी अपॉन टी माइनस वन टी टी कैंसिल सो वन अपॉन टी माइनस वन इंटू डी टी इंटीग्रेशन ले लो लॉग टी माइनस लॉग ऑफ टी माइनस वन ओके इंटीग्रेशन ले लिए तो यहाँ पर लिमिट लिख दो 827 ऑलराइट अभी देखो ये माइनस में है लॉग तो इसको अपन लॉग ऑफ टी अपॉन टी माइनस वन लिख सकते हैं ठीक है अभी आप लिमिट पुट करो पहले 27 पुट करेंगे अपन तो ये हो जाएगा लॉग ऑफ 27 अपॉन 27 माइनस वन इज 26 माइनस log of अभी 8 put करो log of 8 upon 8 minus 1 is 7 all right देखो अभी यहाँ पे minus में है तो इसको अपन फिर से ऐसे form में लिख सकते तो इसको log of 27 upon 26 upon 8 upon 7 ठीक है so division वाला 8 upon 7 ऊपर आएगा तो multiplication into 7 upon 8 reciprocal हो जाएगा okay so 27 into 7 is 189 and 26 into 8 is 208 अभी देखो यहाँ पर अपने आ गया माइनस वन अपॉन थ्री लॉग ऑफ 189 अपॉन 208 बट ये ऑप्शन में नहीं है अपने तो इसको और थोड़ा मॉडिफाई करते हैं देखो यहाँ पे माइनस है अपने को पता है लॉग के सामने कुछ भी रिया तो वो पावर में चले जाता तो ये माइनस वन को अपन पावर में लेके जाते हैं तो ये हो जाएगा 1 अपॉन 3 लॉग ऑफ 189 अपॉन 208 और रेज टू पावर माइनस वन ठीक है अभी यहाँ पे ये इनवर्स है तो इसको इसको रेसिप्रोकल लिख सकते हैं अपन 1 upon 3 log of 208 upon 189 ठीक है ये ऑप्शन में है अपने सो दिस इज द करेक्ट आंसर 1 upon 3 log of 208 into 180 सॉरी 1 upon 3 log of 208 upon 189 ओके लेट मी जस्ट मार्क इट यस सो ए इज अवर करेक्ट ऑप्शन ऑलराइट लेट अस लुक एट द सेकंड वन integration of 0 to pi by 2 sin square x into dx upon 1 plus cos x whole square. यहाँ पे भी square है, यहाँ पे भी square है. इसको आप sin x upon 1 plus cos x whole square लिख दो. Okay, अभी sin x का formula पता है अपने को 2 sin x by 2 into cos x by 2 और 1 plus cos x को अपन 2 cos square x by 2 ऐसा लिख सकते हैं.
टू टू कैंसिल, कॉस एक्स बाई टू, एक कॉस एक्स बाई टू यहाँ पे कैंसिल, सो साइन एक्स बाई टू अपॉन कॉस एक्स बाई टू इज टैन एक्स बाई टू, और यहाँ पर स्क्वायर है तो ये हो जाएगा टैन स्क्वायर एक्स बाई टू। और राइट, अभी टैन स्क्वायर एक्स बाई टू का इंटीग्रेशन नहीं पता है तो इसको सेक के फॉर्म में कन्वर्ट करो, इसको आप लिखो सेक स्क्वायर एक्स बाई टू माइनस वन। ओके, नाउ इंटीग्रेटेड, टैन एक्स का डेरिवेटिव इज सेक स्क्वायर एक्स, सो सेक स्क्वायर एक्स बाई टू का इंटीग्रेशन हो जाएगा टैन एक्स बाई टू। ओके, टैन एक्स बाई टू, यहाँ पर एक्स नहीं है, एक्स बाई टू है, तो एक्स बाई टू का डेरिवेटिव इज वन बाई टू, वन बाई टू से डिवाइड करो, माइनस वन का इंटीग्रेशन इज एक्स। ओके, अब ये टू को ऊपर लेकर जाओ तो ये टू टैन एक्स बाई टू हो जाएगा, टू टैन एक्स बाई टू, अभी अपर लिमिट लोअर लिमिट पुट करो, सो टू टैन पाई बाई टू अपॉन टू इज पाई बाई फोर, सो टू टैन पाई बाई फोर माइनस पाई बाई टू पुट करो, पाई बाई टू, टू टैन पाई बाई फोर माइनस पाई बाई टू, अभी ज़ीरो पुट करो, माइनस टैन ज़ीरो अपॉन टू इज ज़ीरो अपॉन हाफ इज ऑल्सो ज़ीरो माइनस ज़ीरो। ठीक है, सो ये माइनस ज़ीरो, वो पार्ट नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, या आप माइनस ज़ीरो लिख सकते हैं। ऑल राइट, तो क्या बचा, ये टू टैन पाई बाई फोर इज़ वन, सो टू इंटू वन माइनस पाई बाई टू। ओके, सो टू माइनस पाई बाई टू, टू एलसीएम ले लो तो ये हो जाएगा फोर माइनस पाई अपॉन टू, सो दिस इज अवर ऑप्शन नंबर ए। ओके, फोर माइनस पाई अपॉन टू। ऑल राइट, लेट अस लुक एट द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो टू लॉग फाइव ए टू द पावर एक्स रूट ए टू द पावर एक्स माइनस वन अपॉन ए टू द पावर एक्स प्लस थ्री इंटू डी एक्स। देखो ये क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट है, यहाँ पर अपन रूट ई टू द पावर एक्स माइनस वन को टी पुट कर देंगे। ओके, पुट रूट इंटू ई टू द पावर एक्स माइनस वन इक्वल्स टू टी, ये रूट इधर जाएगा तो स्क्वायर हो जाएगा, सो ई टू द पावर एक्स माइनस वन इक्वल्स टू टी स्क्वायर, इसको डिफरेंशिएट करो, ई टू द पावर एक्स का डेरिवेटिव इज ई टू द पावर एक्स इंटू डी एक्स, माइनस वन का जीरो इक्वल्स टू टी स्क्वायर का हो जाएगा टू टी इंटू डी टी। राइट, अभी लिमिट्स चेंज करना पड़ेगा आपने को, वेन एक्स इक्वल्स टू जीरो, लोअर लिमिट जब जीरो था, व्हेन एक्स इक्वल्स टू जीरो टी इक्वल्स टू व्हाट, एक्स की जगह पे जीरो पुट करो, सो ई टू द पावर जीरो इज वन, वन माइनस वन इज जीरो, जीरो का स्क्वायर रूट इज जीरो। ओके, व्हेन एक्स इक्वल्स टू लॉग फाइव ई टू द पावर लॉग फाइव, अभी ई टू द पावर लॉग फाइव क्या होता है, देखो लॉग की एक प्रॉपर्टी है, ई टू द पावर लॉग एक्स है तो ये लॉग और ई कैंसिल हो जाता, खाली एक्स बचता, तो सिमिलरली यहाँ पर अपन लॉग फाइव डालेंगे तो ई और लॉग कैंसिल हो जाएगा, खाली फाइव बचेगा, सो फाइव माइनस वन इज फोर, फोर का स्क्वायर रूट इज टू, सो टी इक्वल्स टू टू। ऑलराइट, नाउ रिक्वायर्ड इंटीग्रल इज इंटीग्रेशन ऑफ जीरो टू टू। ओके, देखो इसको अपन ने टी अज्यूम किए थे, इसको टी पुट करे थे अपन ने, तो यहाँ पे लिखो टी इंटू ई टू द पावर एक्स इंटू डी एक्स को क्या लिख सकते हैं, टू टी इंटू डी टी, सो लिखो इसको टू टी इंटू डी टी अपॉन, अभी यहाँ पर है ई टू द पावर एक्स, ई टू द पावर एक्स को क्या लिख सकते हैं, देखो ई टू द पावर एक्स माइनस वन इक्वल टू टी स्क्वायर है, तो ई टू द पावर एक्स क्या हो जाएगा, माइनस वन इधर जाएगा तो टी स्क्वायर प्लस वन, तो ई टू द पावर एक्स की जगह पे आप लिखो टी स्क्वायर प्लस वन, ये प्लस थ्री एज इट इज। ओके, अभी ये टू को आप इंटीग्रेशन के बाहर ले लो, सो टू इंटीग्रेशन ऑफ ये टी इंटू टी हो जाएगा टी स्क्वायर अपॉन, ये हो जाएगा टी स्क्वायर प्लस फोर। ओके, अभी एडजस्टमेंट करते, न्यूमरेटर में प्लस फोर माइनस फोर करो तो टी स्क्वायर प्लस फोर माइनस फोर, ये डिनोमिनेटर आप दोनों को भी दे दो, इसको भी दे दो, इसको भी दे दो, तो ये डिवाइड बाई ये वन हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ वन माइनस फोर अपॉन टी स्क्वायर प्लस फोर। ओके, नाउ वन का इंटीग्रेशन तो अपने को पता है विथ रिस्पेक्ट टू डी टी, टी आ जाएगा, इसको एडजस्टमेंट करो थोड़ा, तो ये हो जाएगा फोर अपॉन टी स्क्वायर प्लस टू स्क्वायर। ओके, तो अभी क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ले लो, वन का इंटीग्रेशन इज टी माइनस ये फोर को बाहर ले लो, अभी यहाँ पर अपन फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं, इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर वाला फॉर्मूला यूज़ करो, तो ये हो जाएगा वन अपॉन ए एज टू, सो वन अपॉन टू टैन इनवर्स ऑफ एक्स अपॉन ए, सो टैन इनवर्स ऑफ टी अपॉन टू। ऑल राइट, सबका इंटीग्रेशन ले लिए तो ये इसको लिमिट पुट कर दो जीरो टू टू। ओके, ये टू वन जा एंड फोर टू जा, अभी अपर लिमिट पुट करो, सो टू माइनस टू टैन इनवर्स ऑफ टू अपॉन टू माइनस, अभी जीरो पुट करो तो जीरो माइनस
ये टेन ऑफ जीरो, तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, तो माइनस जीरो। ओके, ये टू टू कैंसिल, तो ये टेन इनवर्स ऑफ वन। ओके, अभी टेन वन कब रहता? पाई बाई फोर जा, टेन इनवर्स वन भी पाई बाई फोर जा ही रहता, तो टू ऑफ पाई बाई फोर। ओके, ये टू वन जा एंड फोर टू जा, तो ये टू माइनस पाई बाई टू आ गया, टू एलसीएम ले लो, तो ये हो जाएगा फोर माइनस पाई। ओके, ये टू और ये टू फिर कैंसिल हो जाएगा, तो फाइनली बचेगा फोर माइनस पाई। सो ऑप्शन बी इज अवर करेक्ट ऑप्शन। ऑल राइट, लेट अस लुक एट द फोर्थ वन। इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो टू पाई बाई टू साइन टू द पावर सिक्स एक्स इंटू कॉस स्क्वायर एक्स इंटू डी एक्स। ओके, क्वेश्चन एज इट इज, थोड़ा अलग क्वेश्चन है ये। साइन टू द पावर सिक्स एक्स एज इट इज, कॉस स्क्वायर एक्स को आप लिखो वन माइनस साइन स्क्वायर एक्स इंटू डी एक्स। ओके, अभी ये साइंस टू द पावर सिक्स एक्स को ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई करो, साइन टू द पावर सिक्स एक्स माइनस साइन टू द पावर सिक्स एक्स इंटू साइन स्क्वायर एक्स इज साइन टू द पावर एट एक्स इंटू डी एक्स। ओके, अभी आप इंटीग्रेशन को अलग अलग कर सकते हैं, दोनों साइन साइन के फॉर्म में हो गए। सो इंटीग्रेशन ऑफ साइन टू द पावर सिक्स एक्स इंटू डी एक्स, ये अपर लिमिट लोअर लिमिट। अभी देखो यहाँ पर अपने पास में एक फॉर्मूला है, ये माइनस एज इट इज, ये साइन टू द पावर एट एक्स को ना अपन ये फॉर्मूले की हेल्प से रिड्यूस करेंगे। जैसे यहाँ पे देखो साइन टू द पावर एन एक्स है, साइन टू द पावर एन, साइन एक्स टू द पावर एन है, तो इसको अपन ना दो पावर यहाँ से रिड्यूस कर सकते, इसको आप एन माइनस वन लिख सकते, और यहाँ पर आपको बाहर लिखना पड़ेगा एन माइनस वन अपॉन एन। ठीक है, सो अपन यहाँ पर ये फॉर्मूला यूज करेंगे। देखो साइन टू द पावर एट एक्स है, मेरे को यहाँ पे सिक्स करना है पावर को, तो दो पावर रिड्यूस किया, सो साइन टू द पावर सिक्स एक्स, और यहाँ पे मैं करूँगा एन माइनस वन अपॉन एन, तो एन क्या है एट, एट माइनस वन इज सेवन, सो सेवन अपॉन एट। ओके ऑलराइट, अभी देखो यहाँ पे भी साइन टू द पावर सिक्स एक्स है, यहाँ पे भी साइन टू द पावर सिक्स एक्स है, तो ये दोनों को आप कॉमन ले लो, इंटीग्रेशन ऑफ साइन टू द पावर सिक्स एक्स इंटू डी एक्स, अपर लिमिट लोअर लिमिट, और यहाँ पे हो जाएगा वन माइनस सेवन अपॉन एट। ओके, तो दिस विल बी एट माइनस सेवन इज वन अपॉन एट। ओके, वन अपॉन एट। अभी साइन टू द पावर सिक्स एक्स भी निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा अपने लिए, तो इसको ना अपन रिड्यूस करते जाते हैं। देखो ये सिक्स को मैं फोर रिड्यूस करता तो क्या हो जाएगा, फोर रिड्यूस करूँगा तो मेरे को क्या करना पड़ेगा बाहर, सिक्स माइनस वन अपॉन सिक्स, तो सिक्स माइनस वन इज फाइव, फाइव अपॉन सिक्स करो, फाइव अपॉन सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, राइट? तो फाइव अपॉन सिक्स से मल्टीप्लाई करूंगा तो साइन टू द पावर फोर हो जाएगा, मेरे को साइन टू द पावर फोर को साइन टू द पावर टू करना है, तो अगेन यहाँ पे फोर था ना, तो फोर माइनस वन इज थ्री, सो थ्री अपॉन फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ओके, अभी फाइनली साइन स्क्वायर एक्स को मेरे को साइन टू द पावर जीरो करना है, तो टू साइन स्क्वायर बचाना, सो टू माइनस वन इज वन, सो वन अपॉन टू। ओके, अपन ये फॉर्मूला यूज कर रहे हैं, तो फाइनली इधर बचेगा इंटीग्रेशन ऑफ साइन टू द पावर जीरो एक्स इंटू डी एक्स। ठीक है, अपन ने स्टेप बाय स्टेप में किए, साइन टू द पावर सिक्स एक्स से पहले साइन टू द पावर फोर में करने के लिए इससे करना पड़ेगा, और फिर साइन टू द पावर फोर से साइन टू द पावर टू के लिए इससे करना पड़ेगा, और साइन टू द पावर टू से साइन टू द पावर जीरो के लिए इससे अपने को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ऑलराइट, आई होप इट इज़ क्लियर। अभी देखो साइन टू द पावर जीरो है, साइन टू द पावर जीरो, अभी वी नो साइन टू द पावर जीरो, एनी नंबर लिस्ट पे पावर जीरो इज वन, सो यहाँ पे वन आ जाएगा इसका आंसर, वन का इंटीग्रेशन इज एक्स, तो ये एक्स आ गया, ये लोअर लिमिट अपर लिमिट, ये थ्री वन जाए सिक्स टू जाए, इसको मल्टीप्लाई करो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, सो ये हो जाएगा फाइव अपॉन 128। अभी यहाँ पर आप ये लिमिट पुट करो, सो पाई बाई टू माइनस जीरो। ओके, सो फाइव इंटू पाई इज फाइव पाई अपॉन 128 इंटू टू इज 256, सो दिस इज अवर आंसर, फाइव पाई अपॉन 256। ओके, सो ऑप्शन नंबर सी इज द करेक्ट ऑप्शन। यस, नाउ लेट अस लुक एट द फिफ्थ वन। इफ इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो टू वन डी एक्स अपॉन रूट अंडर वन प्लस एक्स माइनस रूट एक्स इक्वल्स टू के अपॉन थ्री, देन के इज इक्वल्स टू, के की वैल्यू फाइंड करना है इधर। सबसे पहले अपने को ये जो देकर है इसको अपन सॉल्व करते, सो इंटीग्रेशन ऑफ जीरो टू वन, वन अपॉन रूट अंडर वन प्लस एक्स माइनस रूट एक्स इंटू डी एक्स। ठीक है, अभी यहाँ पर अपने को क्लियरली समझ रहा कि कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करना है, तो इसके कॉन्जुगेट से न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करो, सो रूट वन प्लस एक्स प्लस रूट एक्स,
और यहाँ पे रूट वन प्लस एक्स प्लस रूट एक्स। और राइट, अभी डिनोमिनेटर में क्या हो गया, ए माइनस बी ए प्लस बी, सो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। तो रूट अंडर वन प्लस एक्स होल स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर और रूट कैंसिल हो जाएगा, तो वन प्लस एक्स बचेगा और माइनस रूट एक्स होल स्क्वायर इज एक्स, एक्स एंड रूट रूट एंड स्क्वायर विल गेट कैंसिल, सो एक्स, वन प्लस एक्स माइनस एक्स इन न्यूमरेटर एज इट इज। अब ये माइनस एक्स एक्स कैंसिल, तो डिनोमिनेटर में खाली वन बचा, ठीक है, अभी वन से डिवाइड करे तो वही रहता। तो अभी यहाँ पे क्या है, रूट ऑफ वन प्लस एक्स, इसका आप इंटीग्रेशन लो, रूट ऑफ वन प्लस एक्स को आप वन प्लस एक्स होल टू द पावर 1/2 लिख सकते हैं, सो उसका इंटीग्रेशन हो जाएगा। ओके, वन प्लस एक्स को आपने एक्स प्लस वन लिख दिए, एक्स प्लस वन होल रेज टू पावर 1/2 है, तो 1/2 प्लस वन इज 3/2 अपॉन 3/2 प्लस ये एक्स टू द पावर हाफ का इंटीग्रेशन हो जाएगा, एक्स टू द पावर हाफ प्लस वन, दैट इज एक्स टू द पावर 3/2 अपॉन 3/2, ये लोअर लिमिट ये अपर लिमिट। ओके, नाउ ये यहाँ पे देखो दोनों भी जगह पे 3/2 है, ऊपर जाएगा तो 2/3, 2/3 को अपन सीधा कॉमन ले लेते हैं, 2/3 को बाहर ले लो, और ये जो बचा एक्स प्लस वन होल टू द पावर 3/2 प्लस एक्स टू द पावर 3/2, इसको अपन अपर लिमिट लोअर लिमिट देते हैं, ठीक है, पहले वन दो, सो वन प्लस वन इज टू, टू टू द पावर 3/2, टू टू द पावर 3/2 प्लस वन टू द पावर 3/2 इज वन, सो टू टू द पावर 3/2 प्लस वन माइनस, अभी जीरो पुट करो तो ये जीरो प्लस वन इज वन, वन टू द पावर 3/2 इज वन, सो माइनस वन प्लस जीरो टू द पावर एनीथिंग इज जीरो, सो प्लस जीरो। ओके, ये प्लस वन माइनस वन कैंसिल, ये 2/3 इंटू टू टू द पावर 3/2 को अपन 2√2 लिख सकते हैं, राइट, 2√2, तो ये हो जाएगा 4√2/3। ओके, 4√2/3 ये अपने को आया। अभी इसको अपने यहाँ पर क्या देकर था, के अपॉन थ्री, इसके साथ में कंपेयर करते हैं अपन, 4√2/3 इक्वल्स टू के अपॉन थ्री, ठीक है, सो 3 3 कैंसिल, तो के हो जाएगा 4√2। ओके, 4√2, सो डी इज द करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। के की वैल्यू क्या है, यस, सो द वैल्यू ऑफ के इज 4√2। लेट अस लुक एट द सिक्स्थ वन, इंटीग्रेशन फ्रॉम 1 to 2, 1/x² इंटू ई टू द पावर 1/x इंटू dx। देखो अभी यहाँ पे ई टू द पावर 1/x है, ठीक है, और अपने को पता है 1/x का अगर अपन डेरिवेटिव लिए तो -1/x² आता है ना, मतलब ये 1/x² आ रहा है, राइट, तो अपन यहाँ पे क्या करते हैं, 1/x को अपन पुट करते हैं। ओके, पुट 1/x इक्वल्स टू टी, ठीक है, सो 1/x का डेरिवेटिव इज -1/x² इंटू डी एक्स इक्वल टू डी टी, सो 1/x² इंटू डी एक्स इज -dt, ऑल राइट, तो ये हो गया अपना पुटिंग पार्ट। अभी लिमिट चेंज करो, व्हेन एक्स इक्वल टू वन, टी इक्वल टू वॉट, एक्स की जगह पे वन, सो 1/1 इज वन, सो टी इक्वल टू वन, व्हेन एक्स इक्वल टू टू, टी इक्वल टू 1/2, सो टी इक्वल टू 1/2, ठीक है, सो दीज आर अवर न्यू लिमिट्स, 1 एंड 1/2, सो 1 to 1/2। ओके, यस, अपन ने ई टू द पावर 1/x को टी लिए, तो ये हो जाएगा ई टू द पावर टी, ई टू द पावर टी, और ये 1/x² इंटू डी एक्स को अपन लिख सकते हैं -dt, सो ये हो जाएगा -dt, ऑलराइट। अभी देखो आपको एक प्रॉपर्टी पता है कि इंटीग्रेशन ऑफ एफ ऑफ एक्स इंटू डी एक्स है, यहाँ पे लिमिट ए टू बी है, ठीक है, तो ये अगर सपोज माइनस साइन है या पर माइनस साइन है तो अपन लिमिट को चेंज कर सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर भी देखो यहाँ पर माइनस ई टू द पावर टी इंटू डी टी है, तो मेरे को माइनस हटाना है तो मैं लिमिट चेंज कर दूंगा, मतलब वन को ऊपर लेकर जाऊंगा, हाफ को नीचे ला लूंगा, ठीक है, दिस इज वन ऑफ द प्रॉपर्टी। सो ये लिमिट में वन ऊपर ले लिया और हाफ नीचे ले लिया और इसको पॉजिटिव कर दिया मैंने पूरा, ई टू द पावर टी इंटू डी टी। ओके, यहाँ पे भी सेम लिखा मैंने, अभी ई टू द पावर टी का इंटीग्रेशन है ई टू द पावर टी, सो ई टू द पावर टी, अपर लिमिट इज वन एंड लोअर लिमिट इज हाफ, तो अभी अपर लिमिट पुट करो पहले, सो ई टू द पावर वन माइनस ई टू द पावर हाफ, ठीक है, अभी यहाँ पे ई टू द पावर वन है, क्या कॉमन ले सकते हैं अपन, हाफ कॉमन ले सकते हैं, ई टू द पावर हाफ, ई टू द पावर हाफ कॉमन ले लो, तो इधर क्या बचेगा, ई टू द पावर हाफ बचेगा, ई टू द पावर हाफ माइनस वन,
Now we know e to the power half can be written as root e. So root e into root e minus 1. So this is our option number C. Root e into root e minus 1. Okay. All right, let us look at the seventh one. Integration of 2 to e 1 upon log x minus 1 upon log x whole square into dx equals to a plus b upon log 2. Then अपने को a और b की values find करना है. ठीक है, काफी simple है. ये वाला जो है इसको आप यहाँ पर लिखो. अभी यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक फंक्शन है, उसका डेरिवेटिव इधर प्रेजेंट है. तो अपने को एक फॉर्मूला शायद याद आ रहा होगा, इंटीग्रेशन ऑफ e टू द पावर x इनटू फंक्शन प्लस डेरिवेटिव ऑफ दैट फंक्शन इज e टू द पावर x इनटू दैट फंक्शन, राइट? तो इसको ना अपन वैसे फॉर्म में चेंज करते हैं. ठीक है, बहुत सिंपल है. देखो यहाँ पर ना अपन लॉग एक्स को टी पुट करेंगे. पुट लॉग एक्स इक्वल्स टू टी. अभी अपने को बताया कि लॉग के बेस में कुछ नहीं है, मतलब ई रहता. सो ये लॉगरिथमिक से एक्सपोनेंशियल में चेंज करो तो ये हो जाएगा ई टू द पावर टी एक्स इक्वल्स टू ई टू द पावर टी. इसको डिफरेंशिएट करो सो डी एक्स इक्वल्स टू ई टू द पावर टी इंटू डी टी. ऑल राइट, अभी ना लिमिट्स चेंज करो. व्हेन एक्स इक्वल्स टू टू, टी इक्वल्स टू व्हाट? एक्स की जगह पे टू डाल दो. सो लॉग टू टी इक्वल्स टू लॉग टू. व्हेन एक्स इक्वल्स टू ई, टी इक्वल्स टू x की जगह पे e डाल दो. सो log e इज 1. सो t इक्वल्स टू log e एंड log e इज 1. ओके, सो दीज आर अवर न्यू लिमिट्स, log 2 टू 1 एंड अवर रिक्वायर्ड इंटीग्रल इज log x की जगह पे t डाल दो. सो 1 अपॉन t माइनस 1 अपॉन t स्क्वायर इंटू डी एक्स की जगह पे डाल दो e टू द पावर t इंटू डी टी, e टू द पावर t इंटू डी टी. अभी आ गया आपने ये फॉर्म में, है ना? यहाँ पर e टू द पावर x ने e टू द पावर t है और ये भी टी टी है. ओके, सो e टू द पावर t और यहाँ पर एक फंक्शन है, उसका डेरिवेटिव इधर प्रेजेंट है. तो ये हो जाएगा e टू द पावर t इनटू दिस फंक्शन 1 अपॉन t. ओके, नाउ इंटीग्रेशन आ गया. तो ये अपर लिमिट, ये लोअर लिमिट. तो पहले आप 1 पुट करो. सो e टू द पावर 1 इनटू 1 अपॉन 1 इज 1. सो e टू द पावर 1 इज 1, e टू द पावर 1 इज e. ओके, सो e इनटू 1 इज e. सो e माइनस अभी log 2 पुट करो. सो e टू द पावर log 2 अपॉन log 2. ओके, तो ये हो जाएगा e टू द पावर माइनस. अभी ये आपने ऑलरेडी प्रॉपर्टी डिस्कस किए थे कि e टू द पावर log x रिया, तो log और e कैंसिल हो जाता, खाली x बचता. तो सिमिलरली यहाँ पर e और log कैंसिल, खाली 2 बचेगा. सो e माइनस 2 अपॉन log 2. ओके, अभी इसको ना अपन यहाँ पर जो देकर है ना a प्लस बी अपॉन लॉग टू, उसके साथ में कंपेयर करते हैं. अभी कंपेयर करो, यहाँ पे लॉग टू सेम है. a की वैल्यू हो जाएंगी e और b की वैल्यू हो जाएंगी माइनस टू. ऑल राइट, सो a इक्वल्स टू e एंड b इक्वल्स टू माइनस टू. सो ऑप्शन a इज अवर करेक्ट ऑप्शन. ओके, आई होप इट इज क्लियर. ऑल राइट, नाउ लेट अस लुक एट द एथ वन. देखो यहाँ पे अपने को I1 देकर है और I2 देकर है और अपने को यहाँ पे चार ऑप्शंस देकर है. ठीक है, सो अपने को I1 और I2 के बीच में कुछ रिलेशनशिप शो करना है. ओके, सो लेट्स स्टार्ट विद I1. I1 को अपन I2 के जैसा बनाने की कोशिश करते हैं. ठीक है, सो I1 इक्वल्स टू E इंटीग्रेशन ऑफ E टू E स्क्वायर dx अपॉन log x. log x को आप पुट करो तो log x इक्वल्स टू T. ठीक है, अपने को पता है बेस में e रहता, तो लॉगरिथमिक से एक्सपोनेंशियल में चेंज करो. सो e टू द पावर t इक्वल्स टू x, x इक्वल्स टू e टू द पावर t. सो dx इक्वल्स टू e टू द पावर t इनटू dt. नाउ चेंज द लिमिट, व्हेन x इक्वल्स टू e, t इक्वल्स टू व्हाट? x की जगह पे e डालो, log e इज 1. सो t इक्वल्स टू 1. व्हेन x इक्वल्स टू e स्क्वायर, t इज x की जगह पे e स्क्वायर. सो log e स्क्वायर 2 सामने आ जाएगा. तो 2 इंटू log e, log e इज 1. सो 2 इंटू 1 इज 2. सो t इक्वल्स टू 2. सो न्यू लिमिट्स आर 1 एंड 2. सो अवर रिक्वायर्ड इंटीग्रल इज I1 इक्वल्स टू इंटीग्रेशन ऑफ 1 टू 2. log x को आपने t ले लिए, सो 1 अपॉन t इंटू dx की जगह पे आप लिख सकते हैं e टू द पावर t इंटू dt, e टू द पावर t इंटू dt. ऑलराइट, तो ये आ गया आपका e टू द पावर t अपॉन t. ठीक है, अभी आपको एक प्रॉपर्टी पता रहेगी, प्रॉपर्टी नंबर 2, जिसमें ना अपन वेरिएबल्स चेंज कर सकते विदाउट मेकिंग एनी चेंजेस, विदाउट चेंजिंग एनी लिमिट्स और एनीथिंग, है ना? वेरिएबल अपन चेंज कर सकते. तो e टू द पावर t के जगह पे मैं e टू द पावर x लिख सकता. कैन आई चेंज t टू x? राइट,
तो इसको मैं लिख दूंगा e टू द पावर x अपॉन x इंटू डी एक्स, ठीक है, पूरा चेंज कर दूंगा, टी जहाँ पे भी था टी डी टी वो सब x के फॉर्म में हो जाएगा, सो e टू द पावर x अपॉन x इंटू डी एक्स इंटीग्रेशन ऑफ 1 to 2। इसको ना अभी आई टू के साथ में कंपेयर करो, देखो आई टू भी सेम है 1 to 2 e टू द पावर x अपॉन x है ना, तो दोनों के कंपेयर करके अपन क्या क्या कॉन्क्लूड कर सकते हैं कि आई वन इक्वल्स टू आई टू, राइट, आई वन इक्वल्स टू आई टू, सो दिस इज द रिलेशनशिप, सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर डी, राइट, ऑप्शन नंबर डी इज अवर करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। इसको एक आपने ट्रिक ट्रिक से एक करे शॉर्टकट में, सो इंटीग्रेशन ऑफ रूट एक्स अपॉन रूट एक्स प्लस √9 - x इंटू डी एक्स, ठीक है, जो भी क्वेश्चन है ना उसको आप इक्वेशन 1 दे दो, ओके। अभी अपन क्या करते, जहाँ पे भी एक्स है ना वहाँ पे आप 9 - x डाल दो, जहाँ पे भी एक्स दिख रहा है वहाँ पे, तो ये हो जाएगा √9 - x अपॉन √9 - x प्लस √9 - 9 - x इंटू डी एक्स, ओके। सो ये √9 - x अपॉन √9 - x, ये इसको ब्रैकेट को ओपन करो, -9 + x, सो 9 - 9 = 0, तो यहाँ पे एक्स यानी √x बचेगा, ओके। इसको आप इक्वेशन 2 दो, देखो अभी इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 का डिनोमिनेटर एज इट इज है √x, √9 - x, √9 - x, तो अभी आप इक्वेशन 1 और 2 को ऐड करो, एडिंग इक्वेशन 1 एंड 2, डिनोमिनेटर सेम है तो दोनों का एलसीएम सेम रहेगा, √x + √9 - x, इंटीग्रेशन भी एज इट इज लिखो, और i + i हो जाएगा अपना 2i, ओके, 2i = इंटीग्रेशन ऑफ डिनोमिनेटर सेम है तो √x + √9 - x और न्यूमरेटर √x + √9 - x, √x + √9 - x, ठीक है। अभी आप ये दोनों को कैंसिल कर सकते हैं क्योंकि दोनों सेम है, तो यहाँ पे खाली 1 बचेगा, 1 का इंटीग्रेशन इज x, लोअर लिमिट इज 0, अपर लिमिट इज 9, और यहाँ पर 2i है, i + i इज 2i, ठीक है। सो एक बार 9 पुट करो, सो 9 - 0 = 9, ओके, तो 9 बचेगा इधर, i = 1/2 × 9, सो 9/2 इज द आंसर, सो बी इज अवर करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। आई होप इट इज क्लियर, बहुत सिंपल था, पहले जो क्वेश्चन था उसको एज इट इज लिखे और फिर आपने एडजस्ट किए, एक्स की जगह पे 9 - x लिखो, इक्वेशन 2 निकालो, दोनों को ऐड करो तो कट जाएंगे ऑटोमेटिकली, ओके। सो दिस इज हाउ वी डू क्वेश्चन नंबर 9। ऑलराइट, नाउ लेट अस लुक एट द 10th वन, दिस इज द फाइनल प्रॉब्लम, द वैल्यू ऑफ इंटीग्रेशन ऑफ -π/4 to π/4 log ऑफ कुछ तो भी देकर है, ठीक है। अभी क्वेश्चन को देख के अपने को समझ में आ जाना चाहिए कि ये ऑड इवन वाला फंक्शन है, ठीक है, प्रॉपर्टी नंबर 8, ठीक है। सो ऑड इवन वाले में क्या करते थे अपन, देखो यहाँ पे सेम फंक्शन है खाली यहाँ पर माइनस है, तो अपने को देखना है कि ये फंक्शन ऑड है कि इवन है, राइट। तो अगर ऑड फंक्शन रिया तो उसकी वैल्यू 0 हो जाती है ना, तो ऑड फंक्शन यानी क्या होता, आप यहाँ पे टीटा की जगह पे -θ डाल दो और चेक करो कि ये सेम रहता कि चेंज होता, तो यहाँ पे अपन माइनस डाल देंगे तो sin of -θ = -sin θ, तो ये चेंज हो जा रहा, राइट, तो दिस इज ए ऑड फंक्शन, सो लॉग ऑफ 2 + sin x / 2 - sin x इज ऑड फंक्शन, और ऑड फंक्शन रिया तो अपने को पता है सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, इसकी वैल्यू 0 आ जाएंगी, राइट। सो अवर करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर A, ओके, लेट मी जस्ट मार्क इट, यस, सो ऑप्शन नंबर A इज द करेक्ट ऑप्शन। इफ यू फाइंड दिस वीडियो हेल्पफुल प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, शेयर इट विथ योर फ्रेंड, एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, गुड बाय।